जैसे कि अंडे का दिन ज़्यादा होने की वजह से कबूतर ने बच्चे को अंडे से नहीं निकाल पाया। मैंने क्या किया, उस अंडे से बच्चे को किस तरह निकाल रहा हूँ, मुझे बहुत डर लग रहा है इसकी वजह से, क्योंकि बच्चा मर ना जाए। और देख लो मैंने एक बच्चे को निकाल दिया और दूसरा बच्चे को देखो किस तरह अंडे के अंदर किस तरह बैठा हुआ है। मैं उस बच्चे को भी निकालने के लिए मैं ट्राई कर रहा हूँ। देख लो मुझे बहुत डर लग रहा है, क्योंकि मुझे डर लग रहा है बच्चा के आंख से ब्लड ना निकले, बच्चा मर ना जाए। मैंने देखो कितना सावधानी से एक एक अंडे से एक एक बच्चे को निकाल रहा हूँ यार। और मुझे बहुत टाइम लगा इन दोनों बच्चों को निकालने में। देख लो किस तरह, देख लो बच्चे का मुंडी अंडे के अंदर फंसा हुआ है। और देख लो मैंने किस तरह धीरे धीरे बच्चे को अंडे से निकाल रहा हूँ। और देख लो फाइनली बच्चा निकल गया और थोड़ा बहुत ब्लड दिखाई दे रहा है।